अब हम लोग 0 माइल की तरफ से किधर जा रहे हैं? हवाओं को चीरते हुए हम लोग साल के लास्ट दिन मस्ती करते हुए देख सकते हैं पटना को अपनी आंखों के आईने से। रात में चलिएगा, ट्रैक्टर वाले परेशान करेंगे। ये ट्रैक्टर वाले होते ही हैं परेशान के लिए। कभी भी आपकी जिंदगी में ये दखल दे सकते हैं। हाईवे पे किधर से भी आकर के आ जाएंगे, इनको किसी का कोई परवाह नहीं। They are very bastard. I say, see Thomas, see this tractor, how they are acting is. ये हम लोग के मैम बोला करते थे, देखिए ये पटना का रोड कितना मस्त हो गया है और मेट्रो बन रहा है पटना में पहली बार। 2025 तक आप मेट्रो पे बैठने लगेंगे और गुटखा खा के पिक करेंगे, पिक। हम लोग भोटनाथ क्रॉस कर रहे हैं, भोटनाथ हाईवे। हम लोग बहुत ही अच्छा रोड मिलेगा आपको। अभी रोड तो है लेकिन धूल बहुत ज्यादा है मित्रों, धूल। और ये जो धूल होते हैं ना, आपकी जिंदगी के बहुत बड़े तार होते हैं। इस तार से आप अगर उलझ गए ना तो जिंदगी खत्म हो जाएगी मेरे दोस्त, जिंदगी खत्म हो जाएगी। तो ये मस्त रोड आपको देखने को नहीं मिलेगा मेरे दोस्त। धूल ही धूल है। बाइक से आप चलोगे ना तो आपकी मम्मियाँ, आपकी भाजियाँ, आपकी मौसियाँ आपको पहचान नहीं पाएंगी दोस्त। मेरी भाभियाँ भी नहीं पहचान पाएंगी, इतनी धूल उड़ती है। ये हम लोग पतंजलि और पतंजलि बिल्डिंग के पास हैं। और ये देखिए सामने से एक महान चूतिया आते हुए इसी रोड में, इसे पता नहीं किधर जाना। और हम लोग आगे से चल लेते हैं ना अभी पे। देखिए इधर फूड हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल पटना में बनाए भाई। हॉस्पिटल खूब सारे हॉस्पिटल के भी। कभी भी गाड़ी से वीडियो बनाओ ना तो वीडियो को ना देखो, गाड़ी को देखो, गाड़ी को। वीडियो तो देखने वाले देखेंगे ना, आपको बस गाड़ी चलानी, गाड़ी, रेलगाड़ी। और ये देखिए लोग पहुंचे हैं।